हेलो गाइज, आज का ये लड़की के लिए चैलेंज है 6 घंटे पूरे सीमेंट पे गुजारना है। इसका टाइम शुरू होता है 12 बजे के बाद और हर 2 घंटे में एक झंडा निकालना है जो इस लड़की की किस्मत बदलेगा। चलो शुरू करते हैं। इसमें क्या लिखा है? इसमें स्टैंड दिया है कूदने वाला। आज ये लड़की थक गई है, बहुत परेशान हो रही है। अभी 2 घंटे हो गए, अभी दूसरा झंडा निकालेगी। इसमें स्टैंड आया है इसको डम मारने का। अभी डम मार रही है पर ये भी बहुत थक गई है, बहुत परेशान हो रही है। और 2 घंटे हो गए, एक झंडा निकाला। अभी इसको नहाने का टाइम हो गया, बहुत दिन से नहाई नहीं, अभी इसको नहला रहे हैं। चलो गाइस, अभी दूसरा झंडा निकालते देखते क्या आता है। इसमें इसको आया है कि अभी आराम करेगी और इसको ऊपर लेप लगाएगी।